रेत के विशाल समुंदर में एक प्यारा कबूतर रहता था। उसने कई अंडे दिए, जिनसे कुछ दिनों में चूजे बाहर निकले, लेकिन रेगिस्तान में नन्हे चूजे प्यास से बेहाल थे। एक दिन माँ कबूतर पानी की तलाश में निकली। दूर कहीं थोड़ा सा पानी मिला। जैसे ही कबूतर पानी के पास आई, एक बड़ा बाज ने हमला कर दिया और एक ही वार में कबूतर की जिंदगी खत्म हुई। इधर चूजे अपने माँ का इंतजार कर रहे थे। कुछ दिन बीत गए, चूजे रोते रहे, लेकिन कोई नहीं आया। फिर एक दिन एक किसान आता है और बेचारे नन्हे बच्चों को पानी पिलाता है। कबूतर की आत्मा यह देख कर रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।